व्यूवर्स को अपने मेडिकल चैनल पे वेलकम करता हूँ। व्यूवर्स, आज का मेरा टॉपिक एल-फर्ब सिरप के हवाले से, जिसका इस्तेमाल बच्चों के लिए नज़ला ज़ुकाम में बहुत मुफीद है। इसके अलावा एल-फर्ब सिरप का इस्तेमाल बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने के लिए भी बहुत मुफीद है। व्यूवर्स, आज मैं आपको एल-फर्ब सिरप के यूजेस और बेनिफिट के बारे में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि एल-फर्ब सिरप को यूज़ करने से पहले मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देख लें, ताकि एल-फर्ब सिरप का गलत इस्तेमाल करने से या ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपके बच्चे को कोई नुकसान न हो। तो चलिए व्यूवर्स, जानते हैं एल-फर्ब सिरप के बेनिफिट। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल किया वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी नए आने वाली मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस न हो जाए। व्यूवर्स, एल-फर्ब सिरप, जिसे पाकिस्तान की एक मल्टीनेशनल कंपनी हाइनाकॉन न्यूट्रास्यूटिकल बना रही है, एल-फर्ब सिरप की प्राइस 235 रुपये है। एल-फर्ब सिरप आपको अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर्स, फार्मेसी से बासानी मिल जाएगा। अब बात करते हैं एल-फर्ब सिरप के बेनिफिट यानी फ़ायदों की। तो इस दवा का इस्तेमाल बच्चों के लिए नज़ला ज़ुकाम में बहुत मुफीद है। वो तमाम बच्चे जिन्हें मौसमी तब्दीलियों की वजह से नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों और नाक से पानी बहता है, नज़ला ज़ुकाम से सर दर्द करता है, तो आप उन तमाम बच्चों को नज़ला ज़ुकाम की शदीद कंडीशन में एल-फर्ब सिरप का इस्तेमाल करवा सकते हैं। एल-फर्ब सिरप के इस्तेमाल से आपके बच्चे का नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा एल-फर्ब सिरप का इस्तेमाल बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाता है। वो तमाम बच्चे जिन्हें नज़ला ज़ुकाम की कंडीशन में या उसके बाद सुस्ती और तबीयत में चिड़चिड़ापन की शिकायत हो जाती है, उन तमाम बच्चों को नज़ला ज़ुकाम में या नज़ला ज़ुकाम ख़त्म होने के बाद एल-फर्ब सिरप का इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह इस सिरप के इस्तेमाल से आपका बच्चा बिल्कुल एक्टिव हो जाएगा। व्यूवर्स, ये थे एल-फर्ब सिरप के बेनिफिट। अब बात करते हैं एल-फर्ब सिरप के यूजेस यानी इस्तेमाल की। तो इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों के लिए 1 साल से 4 साल की उम्र के बच्चे को 5 ml का 1 चम्मच दिन में 2 बार, 5 साल से 12 साल के बच्चे को 5 ml के 2 चम्मच दिन में 2 बार, या डॉक्टर की हिदायत पर आप अपने बच्चे को एल-फर्ब सिरप का इस्तेमाल करवाएं। व्यूअर्स, अब बात करते हैं एल-फर्ब सिरप के साइड इफ़ेक्ट की। तो इस सिरप के ज़्यादा इस्तेमाल से आपके बच्चे को नाउसिया एंड वॉमिटिंग, उल्टी और मतली हो सकती है, डाइजीनेस, चक्कर आ सकते हैं, वीकनेस, कमज़ोरी हो सकती है और डायरिया, पेट खराब भी हो सकता है। अगर इस तरह की कोई भी कंडीशन आपके बच्चे के साथ हो तो इस दवा को छोड़कर अपने डॉक्टर से रुजू करें। व्यूवर्स, ये थे एल-फर्ब सिरप के यूजेस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो एल-फर्ब सिरप के हवाले से अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें, और मेरे इस यूट्यूब मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने अजीज दोस्तों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।